क्या आपने कभी 1 इंच का कछुआ और मधुमक्खी के साइज के किसी चिड़िया के बारे में सुना है या इसको देखा है? अगर नहीं देखा है तो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसे ही स्मॉलेस्ट एनिमल के बारे में जिसको आपने कभी नहीं देखा होगा। नंबर 1, स्पीकर पेडलोपर टॉर्टोइज। ये दुनिया का सबसे छोटा कछुआ है जो ज्यादातर साउथ अफ्रीका के समुद्री तट पर पाया जाता है। इसकी लंबाई सिर्फ 8 सेंटीमीटर तक हो सकती है और इसका वजन सिर्फ 100 ग्राम तक ही होता है। 2 नंबर बी, हमिंग बर्ड। आप में से बहुत कम लोगों ने ही इस चिड़िया के बारे में सुना होगा। यह दुनिया का सबसे छोटा चिड़िया है जो ज्यादातर क्यूबा के जंगलों में ही पाया जाता है। इनकी लंबाई सिर्फ 4 सेंटीमीटर की ही होती है। इनका साइज मधुमक्खी के साइज के बराबर ही होता है और ये पीछे की तरफ भी उड़ सकता है।